ये एक रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर है जापान का। इसको ऑन करके अगर आप छोड़ दोगे ये किसी भी दाग को साफ़ सफाई कर लेगा, खुद ब खुद ही डिटेक्ट करेगा और साफ़ सफाई कर देगा, जैसे कि आप इस वीडियो पे देख सकते हो। और फर्श पे गिरा हुआ कुछ भी ये उठा लेगा और क्लीन कर देगा। तो इसमें कोई ऑफ़ करने की झंझट ही नहीं है, ये खुद ब खुद ऑफ़ कर देगा। काम ख़त्म होने के बाद खुद डिटेक्ट करेगा और खुद ऑफ़ हो जाएगा।